मैक्सिमम लोगों को ये प्रॉब्लम आती है, लेटेस्ट जनरेशन का लैपटॉप है फिर भी स्लो चल रहा है। इसका रीजन ये रहेगा कि इसमें रैम जो है कम पड़ रहा है। आज इस वीडियो में हम आपको रैम कैसा अपग्रेड करते हैं लैपटॉप में बताया जाएगा। ये रहे हमारा HP का लैपटॉप, ये 14 इंचेस का नोटबुक सीरीज लैपटॉप है। तो सबसे पहले हम इसके स्क्रूज ओपन कर लेंगे, इसका पैनल निकाल लेंगे। मैं आपको ये लैपटॉप का बैकग्राउंड दिखाऊंगा पूरा ये बैकएंड से। उसके बाद यहाँ पर एक स्लॉट एम्प्टी है, यहाँ पर हम रैम अपग्रेड करेंगे। एक रैम ऑलरेडी इंस्टॉल है इसके अंदर। ये रहा हमारा DDR4 8GB 2666V का ये रैम है। अब ये स्लॉट में हम इंस्टॉल करेंगे। अब ये लगा दिए वास्ते हम नीचे लॉक कर देंगे इसको। ये लॉकिंग हो गया है, आपको ऊपर से भी दिखाएंगे। 2 रैम हो गए इसमें, 8+8 16GB इसमें रैम अपग्रेड हो गया है। तो हम पैनल को वापस से पैक कर देंगे, फिर वापस से इसके स्क्रू लगा देंगे। इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए नीचे दिए गए रेड बटन को आप क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।